अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंडिया की जानिब से दागी जाने वाली मिसाइल पे इंडिया ने अपनी गलती तस्लीम करते हुए अपने 3 ऑफिसर्स को मुअत्तल कर दिया, उनको जॉब से फ़ारिग कर दिया। और इंडिया ने अपनी दागी जाने वाली मिसाइल पे पाकिस्तान से माफ़ी भी मांगी। मज़ीद उनका कहना था कि ये जो मिसाइल का हादसा था, इनमें जो मुलविस ऑफिसर थे हमने उनको निकाल दिया। पाकिस्तान की जानिब से उनको वार्निंग दिए जाने के बाद इंडिया ने इनकी इंक्वायरी शुरू कर दी थी, जिसका अभी रिज़ल्ट आ गया है। इंडिया ने अपने 3 ऑफिसर्स को जॉब से निकाल दिया है। अपनी गलती तस्लीम करते हुए अपने 3 ऑफिसर्स को जॉब से निकाल दिया है। पाकिस्तान की जानिब से दी जाने वाली वार्निंग के बाद इंडिया का रिस्पॉन्स 3 ऑफिसर को निकाल दिया।